D.c. नेशनल न्यूज, सच के सिवा कुछ नहीं। नमस्कार, D.c. नेशनल न्यूज के साथ मैं सलोनी चौहान। आइए डालते हैं देश भर की खबरों पर एक नजर। जिला बिजनौर में लगातार हो रही बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया है। जगह जगह जल भराव की स्थिति पैदा हो गई है। कई सरकारी कार्यालयों में भी बारिश का पानी जमा हो गया है। तो वहीं आवास विकास स्थित काशीराम कॉलोनी में भी ब्लॉक नंबर 18 के जीने की ममटी गिर जाने से बड़ा हादसा होने से टल गया, जबकि ब्लॉक 14 की छत क्षतिग्रस्त हो गई। हालांकि बारिश के बाद लोगों को गर्मी से राहत तो मिली, लेकिन जल भराव में लगातार हो रही बारिश से लोगों को भारी परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है। और बारिश के चलते स्कूलों में बच्चों की संख्या भी कम देखने को मिल रही है तथा सरकारी कामकाज भी प्रभावित है। बीएसओ ऑफिस के सामने बारिश का पानी भर जाने से वहां तालाब जैसा दृश्य नजर आने लगा है, जिससे कर्मचारी अपने दोपहिया वाहन बाहर खड़े कर रिक्शा से कार्यालय तक पहुंच रहे हैं। कुछ ऐसा ही हाल धामपुर का भी है, जहां मुरादाबाद, हरिद्वार, बिजनौर, कालागढ़, रामनगर आदि मार्गों को जोड़ने वाला रास्ता नाले में ज्यादा पानी आने के कारण अवरुद्ध हो गया है। इसी के साथ धामपुर के अन्य जगह स्टेट बैंक कॉलोनी, मोहल्ला बाड़वान आदि जगह पर भी सड़कें जलमग्न हैं और रास्ते बंद हैं। दिल्ली क्राइम नेशनल न्यूज के लिए बिजनौर से मोहम्मद रजा की रिपोर्ट। आज बस इतना ही। देखते रहिए D.c. नेशनल न्यूज, सच के सिवा कुछ नहीं। हमारे विचारों, समाचारों व वीडियो में अगर आपको कोई सच्चाई नजर आती है तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।